दोस्तों, ये हरामी ग्राहक मछली खरीदने आता है और फिर मछली को उठाकर नीचे छुपे अपने साथी के थाली में चुपके से मछली गिरा देता है। फिर एक मछली को दुकान वाले को तौलने को देता है। जैसे ही दुकानदार मछली तौलने लगता है, तभी ये बारी बारी से ढेर सारी मछली अपने साथी के थाली में गिराने लगता है। तभी दुकानदार कहता है, ये मछली 3 किलो की है। तब ये ग्राहक मछली उठा के कहता है, यार ये तो मुझे 1 किलो की लग रही है, तुम्हारे तराजू में कोई गड़बड़ी तो नहीं है? तब ये कहता है, क्या बात कर रहे हैं साहब, मैं यहाँ बरसों से दुकान लगाता हूँ, आज तक किसी का शिकायत नहीं आया। तब ग्राहक कहता है, कोई बात नहीं, मुझे ये मछली तौल कर दो। फिर ये एक मछली अपने साथी के थाली में गिरा देता है। इधर दुकानदार कहता है,